हेलो गाइस, मैं हूँ अजीत और आप देख रहे हो भोकाल टाक रिपेयरिंग। तो गाइस एक मेरा भाई है, उसने बोला है चूल्हा बनाने के लिए छोटा, जो ठंडी आ गई है तो उसमें थोड़ा खाना पकाएंगे। तो देखो गाइस, मैंने उसका सामान वामान भी कर लिया है तैयार। ये देखो, जस्ट ये सब चीज़ से हम बनाएंगे, देख लो। चलो फिर हम दिखाते हैं आपको बिना देर किए कि कैसे हम बनाएंगे। भाई फाइनली देख लो, हमने बना दिया है ये। अब बोलते हैं अपने दोस्त का रिएक्शन देखते हैं। भाई कैसा लगा आपको, बताओ। अच्छा है। अच्छा है भाई, कैसा लगा भाई, आपको कैसा लगा? तो भाई ये चूल्हा बन गया है। जिस दिन इससे एक बार पहली बार भी खाना बनेगा, उस दिन हम आपको दिखाएंगे कि कैसा है ये, तो कैसे इस पर खाना बनेगा। तब तक ले बाय बाय। तब तक अरमान भाई से मिलो, ये भी बेचारे वेल्डिंग मारते मारते थक गए हैं। देखो
भाई कैसा लगा आपको ये चूल्हा? बनाया है। भाई ये हम लोग कभी सपोर्ट नहीं करेंगे। तब तक ले गाइस बाय बाय, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।